नमस्कार दोस्तों। तो कैसे आप लोग। फिर से स्वागत है आपको मेरी चैनल फोटोग्राफी ब्लॉगिंग पे। आज मैं आप लोगों को दिखाऊंगा हैंडल गार्ड जो KTM की तरफ से आते हैं और फ्लिपकार्ट से परचेस हुआ है 1025 रुपीज़ पे। फिलहाल मेरे ये दोस्त का है जो आप लोग को दिखाऊंगा। ये NS 160 पे इंस्टॉल होगा। तो चलिए देखते इसका अनबॉक्सिंग वीडियो। तो ये है नट जो कि हम लोगों को मिला है हैंडल गार्ड की तरफ से। फ़िलहाल यही नट से हमको हैंडल गार्ड को फिटिंग्स करेंगे हम लोग। तो चलिए आप लोगों को मैं दिखाता हूँ। आप लोग देख सकते हो साइड पे जो हैंडल गार्ड का जो पैनल रहता है उसको हमने खोल दिए और यहीं पे हैंडल गार्ड को हम इंस्टॉल करेंगे। हैंडल गार्ड जो था वो हैंडल बार में इंस्टॉल हो चुका है दोस्तों। आप लोग देख सकते हो साइड पे जो हैंडल पैनल था उसको हमने खोल दिया, वहाँ पे हैंडल गार्ड को इंस्टॉल कर दिया। दूसरी तरफ इसको फंसाना बाकी है और तो फिलहाल ये पे नहीं, ये इंस्टॉल नहीं हो रहा, इसलिए हम जो ये सख्त वाला जो वायर है इस पर हम फंसाने। बहुत मेहनत के बाद हैंडल गार्ड का जो काम था फिलहाल हो चुका अभी कंप्लीट। अभी हम जाने वाले स्टिकर पॉइंट, वहाँ पे हैंडल गार्ड का जो स्टिकरिंग हम करेंगे और पूरी तरह से आप लोगों को मैं दिखाऊंगा। तो वीडियो का अंत तक बने रहिए दोस्तों। अभी जाने वाले हम स्टिकर पॉइंट, वहाँ पे हैंडल गार्ड का जो स्टिकर हम करेंगे वो मैं आपको दिखाने वाला हूँ। तो वीडियो का अंत तक बने रहिए दोस्तों, वीडियो पूरा देखना दोस्तों। दोस्तों हम लोग अभी जा रहे हैं स्टिकर पॉइंट, क्योंकि वहीं पे हम हैंडल गार्ड का मॉडिफिकेशन करवाएंगे। आप लोगों को मैं दिखा दूंगा अब कैसे हैंडल गार्ड का मॉडिफिकेशन कर सकते हो। और जो इस दुकान पे हम लोग जाने वाला है वो दुकान बहुत ही बढ़िया है, उस दुकान के एक रिव्यू मैं आपको दे दूँगा। दोस्तों हो सके तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि मैंने बहुत मेहनत से इस वीडियो को बनाया। और एक लाइक भी कर देना, क्योंकि आपकी एक लाइक बहुत हमको मोटिवेट करती है ऐसे वीडियो